किसान रहता था। उसके पास खाने को भी मुश्किल से अनाज होता, लेकिन रोज गिलारे अपारे और अपने खेत में एक हरा पीला तोता आता देखता। किसान दाने बचाकर उस तोते को खिलाता। एक दिन किसान बीमार हो गया, खेत में काम नहीं कर सका। तभी वह तोता कुछ सुनहरे दाने लेकर आया और किसान के घर के बाहर गिरा गया। उन दानों से किसान ने अपना खेत फिर से बोया और धीरे धीरे उसकी जिंदगी बदल गई।